तो ये गाइस कैसे हैं आप लोग, आई होप कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन के अंदर जो डायल पे टोन रहता है उस साउंड को आप कैसे डिसेबल कर सकते हैं। ऐसे गाइस ये डायल पे टोन है, आपको यहाँ जो डायल पे टोन सुनाई दे रहा है इसको आप अपने फ़ोन के अंदर कैसे डिसेबल करेंगे। ठीक है, तो सिंपल तरीके से गाइस मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना पड़ेगा। आपको अपनी सेटिंग में जाना है, अपने फ़ोन की सेटिंग में आप जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर जब आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको एडिशनल सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने मिलता है ऊपर डायल पे टोन्स। तो गाइस इसी सेटिंग की मैं बात कर रहा था। अगर आप इसको डिसेबल कर देंगे तो अब आपको कोई भी टोन सुनाई नहीं देगा। ठीक है, इसको अगर आप इनेबल कर देंगे तो गाइस आपको यहाँ पे एक डायल पे टोन सुनाई देना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो आई होप कि आप समझ पाए होंगे कि गाइस मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को आप हमें लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे कमेंट बॉक्स खोला, आप कमेंट भी कर सकते हैं। सिंपल से स्टेप्स है जो कि आपको क्लियर हो गए होंगे। तो मैं मिलता हूँ आपसे भी किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।